दोस्तों मैं आज जो फ्रिज से आवाज़ आती है बहुत सारा कट कट की, तो दोस्तों उसी प्रॉब्लम को बताने वाला हूँ। तो दोस्तों मैं दिखा दूँ, ये फ्रिज है डबल डोर का और इसमें से आवाज़ आ रही है। दिखा दो दोस्तों, देख लीजिए दोस्तों। तो फ्रेंड्स, इसमें से इस फ्रीजर से आवाज़ आ रही है, तो इसी को ठीक करना बताएंगे दोस्तों। और आवाज़ क्यों आती है, यही सारा मैं इस फ्रिज के बारे में बात करने वाला हूँ। और दोस्तों ये इसका फ्रीजर, तो दोस्तों इस फ्रीजर से आवाज़ नहीं आ रही है, तो यही सारा मैं आपको बताने वाला हूँ। आवाज़ क्यों आती है, किस लिए आती है। तो दोस्तों एक बार और देख लीजिए, आवाज़ बहुत ज़्यादा काफ़ी सारा आ रही है। देख लीजिए हमारा आइस जमा हुआ है, बर्फ़ जमा हुआ है नीचे। देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे देखते हैं तो बहुत सारा आइस जमा हुआ है, इसीलिए तो फ्रेंड्स देख लिए आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है। तो फ्रिज बंद करके फ्रीज़र का आइस निकाला, साफ़ किया, और इससे साफ़ करने की वजह से दोस्तों ध्रुव फैन ऑफ कर दो। तो दोस्तों मैं इसके बाद में मैं अपना ये फ्रीज़र का आइस निकाल दिया। दोस्तों देख लीजिए मेरा फिनिश हो गया, साफ़ हो गया, क्लीन हो गया। और आइस निकालने के बाद में मेरा फ्रीज़र का आवाज़ आना बंद हो गया। दोस्तों देख लीजिए ये फ्रीज़र की आवाज़ आना बंद हो चुका है। तो दोस्तों ऐसी छोटी मोटी प्रॉब्लम आपके फ्रिजों में आती है तो सही कर लोगे, उम्मीद है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए मैं वीडियो यहीं पे बंद करता हूँ। और वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू।